नमस्कार। किन्नौर में मौसम के मिजाज बदलने के कारण हल्की हल्की बर्फबारी ऊपरी क्षेत्रों में हो रही है और निचले क्षेत्रों में हो रही है बारिश। ये किन्नौर के कल्पा का दृश्य मैं आप लोग को लेकर आया हूँ। आप लोग की जानकारी के लिए बता दूं कि किसान बागवानों के लिए भी ये अच्छी खबर है। बागवानी की दृष्टि से देखा जाए तो बर्फ़ पड़ना बहुत ही ज़रूरी रहता है और पर्यटन की दृष्टि से भी देखा जा सकता है इसको। तो किन्नौर में लोग जो पर्यटक होते हैं वो बर्फ़ को देखने के लिए आजकल आते हैं, उनके लिए भी एक अच्छी खबर है। किसी ने बर्फ़ को देखना है तो पर्यटक अभी किन्नौर के कल्पा हुआ, रक्षम हुआ, उन क्षेत्रों में आ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।